नमस्कार शुभदा विद्यालय यूट्यूब चॅनेलमध्ये आपल्या सर्वांचं मनापासून स्वागत आज आपण इयत्ता सातवीच्या वर्गाचा हिंदी विषयाचा तास घेणार आहोत आणि या तासाला आपण हिंदीचे प्रथम सत्र संकलित मूल्यमापन चाचणीची प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित सोडवणार आहोत ही प्रश्नपत्रिका आपल्याला चालू शैक्षणिक वर्षासाठी नक्कीच उपयोगी ठरणारी यासारख्या इतर विषयांच्या प्रश्नपत्रिका पाहण्यासाठी आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करून बेला ऐकॉनवर क्लिक करा म्हणजे नवीन व्हिडिओची नोटिफिकेशन आपल्यापर्यंत सहज पोहोचेल इयत्ता सातवी विषय हिंदी गुण पन्नास प्रथम सत्र प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित इयत्ता सातवीच्या पाठ्यपुस्तकातला पहिली इकाई आणि दुसरी इकाई हा अभ्यासक्रम आपल्याला या परीक्षेसाठी विचारला जाणार आहे म्हणजे आपल्या पाठ्यपुस्तकाचे अर्धे धडे प्रश्न पहला ओ रिक्त स्थानुकी पूर्ती करो चार गुणांसाठी आपल्याला या ठिकाणी गाळलेल्या जागा विचारलेल्या आहेत चार बघा पहिली गाळलेली जागा सिर्पछ सो सेकंड्स की भव्य उड्डाणने हमारी सारी थकान को एक पल मे धू आला या ठिकाणी मी उत्तरासहित गाडलेली जागा वाचते म्हणून उत्तर लक्षात घ्या दोन मै शिकार पर कैसे जाऊ से उतार तीन रात मे उनपर चमकता चांद भी और चार ही सी चांदनी हे डालता या पद्धतीने आपण गाडलेल्या जागा पूर्ण करायच्या आहेत ब भाग चौकट पूर्ण करू एक इसका खतरा मंडरा रहा था चक्रवात का दो बिल्ली कल से ही यह करेगी डांस करेगी तीन इनकी नाराजगी से दर्पण नहीं मरा करता है कुछ मुखड़ों की नाराजी से चार यह एक सा बरसता है मेह कभा चार गुणा सा एक वाक्यों में उत्तर लिखो एक चिड़िया कहाँ रहती थी उत्तर चिड़िया घर के आंगन में बरगद के पेड़ पर घोंसला बनाकर रहती थी दो शहर और देहात की समस्या का मूल कारण क्या है उत्तर दिनों दिन बढ़ती आबादी अशिक्षा और गरीबी यह शहर और देहात की समस्या का मूल कारण है तीन लोमड़ी ने बंदर से कौन सी बूटी मांगी उत्तर लोमड़ी ने कहा मुझे ऐसी बूटी दो जिससे मैं सबसे सुंदर दिखूं। चौथा गांव की पाठशाला में प्रार्थना कक्षा में क्यों हुई उत्तर क्योंकि गांव में धुआधार बारिश हो रही थी जिसके कारण मैदान में प्रार्थना हो पाना संभव नहीं था इसीलिए गांव की पाठशाला में प्रार्थना कक्षा हुई अगला प्रश्न दुसरा अ उचित जोडिया आंगन जिल्द पोथी खिलोने बचपन यासारख्या जोड्या लावायचे आहेत आणि चार गुण मिळवायचे आहेत ब भाग कृतीपुरी करो चार गुणांसाठी ये सब चिंतित और उदास थे दादीमा मुस्कु चुस्कू और चिंगी। ये चारों लोग चिंतित और उदास थे दूसरी कृति ग्रामजन भी इन चीजों को थोड़ा थोड़ा जानने लगे हैं। शिक्षा स्वास्थ्य रोजगार खेती के नए औजार तीसरा प्रश्न तीसरा हो कथन के सामने सही और गलत चिन्ह लगाओ चार मार्क साथ एक खेल ग्रामीण जीवन की आत्मा है सही दो लोमडी को तेज बुखार था गलत तीन डिजिटल क्रांति का थोड़ा असर गांवों में दिखाई पड़ने लगा है सही चार बंदर ने पेड़ के नीचे कुर्सी मेच लगाई सही अगला प्रश्न तीसरा समानार्थी शब्द लिखो एक दिया दी कपड़ा वस्त्र चंद्रमा चांद बादल मेह भाग विलोम शब्द लिखो श्वेत शान जय पराजय रात दिन छोटा बड़ा कामयाबी नाकामयाबी हार जी अगला प्रश्न चौथा कारण लिखो चार मार्का एक गाँव बहुत उदास हो जाता है उत्तर कारण क्योंकि गाँव असुविधा बेरोजगारी आपसी झड़कड़े गटबाजी अशांति जैसी समस्याओं से धीरते जा रहा है गाँवों में अब पहले जैसी हरियाली खुशहाली और रौनक नहीं रही इस तरह से गाँव बहुत उदास हो जाता है अगला प्रश्न अग्नि का प्रक्षेपण पहले स्थगित करना पड़ा कारण जिस समय अग्नि का प्रक्षेपण होने ही वाला था कि कंप्यूटर ने संकेत दिया कि कोई एक उपकरण ठीक से नहीं कर रहा है उसे तुरंत ठीक किया गया फिर अगले कुछ सेकंडों में जगह जगह रुकने का संकेत दिया इसलिए प्रक्षेपण स्थगित करना पड़ा अगला प्रश्न निम्नलिखित शब्दों का वचन बदलो तीन मार्क एक प्रणाली प्रणाली घोसला घोसले पेड़ पेड़ चिड़िया चिड़िया अंडा अंडे पत्ता पत्ते प्रश्न पांचवा निम्नलिखित शब्दों के लिंग बदल कर लिखो तीन गुणा सा एक ससुर सास अध्यापिका अध्यापक हंस हंसिनी अभिनेत्री ऊंट अगला प्रश्न पांचवा निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखो एक मुंह लटकाना उदास होना। दो चार चांद लगाना शोभा बढ़ाना प्रश्न छठा निम्नलिखित शब्द की सहायता से नए शब्द बनाओ दो अंकों के लिए दीप दीपशिका दीपक दीप ज्योति दीपमाला इस तरह से कोई भी शब्द बनाओ अगला प्रश्न व निम्नलिखित से मूल शब्द और प्रत्यय अलग करके लिखो तीन गुणांसाठी एक युगांतरकारी युगांतर अधिक कार्य सामर्थ्यशील सामर्थ्य अधिकशील आधारित आधार अधिक रीत प्रश्न सातवा चार अंकों के लिए किसी एक विषय पर सात आठ वाक्यों में लिखो एक शहरों में बढ़ती समस्याएं उसका उत्तर गांव का परिवार बड़ी तेजी से शहर आ रहा है परंतु यहाँ आकर भी सब रूहा सुखी है जिन बस्तियों में जिन हालातों में वे रहते हो देखकर हम व्यक्ति व्यतीत हो जाते हैं मैं यहाँ की दिन बढ़ती भीड़ से परेशान हो उठाऊ जिस चमक धमक की बात तुम कर रहे हो वह सबको कहाँ उपलब्ध है तुम्हारे यहाँ से आने से कई बार मैं पछताता हूँ अशा पद्धति ने विद्यार्थी मित्रानों आज अपन इता सातवी प्रथम सत्र संकलित मूल्यमापनाची प्रश्नपत्रिका प्रश्न या ठिकाणी उत्तरासहित सोडवलेली ही प्रश्नपत्रिका आपल्याला नक्कीच उपयोगी ठरणारी यासारखे नवनवीन इतर विषयांच्या प्रश्नपत्रिका आपल्याला हव्या असतील तर डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये दिलेली प्लेलिस्ट ओपन करा थँक्यू